अरे मनीष सर कुछ है क्या? ओहो, अल्फा में चलते हैं कहाँ की ओर को? हल्द्वानी की ओर। कैन सी गाइस, दिस इज आवर बिलवेड गंगा। अब देखो वो तो गड्ढे जब पार हो जाएंगे तब समझ में आएगा, आप समझ में आएगा क्या हो रहा है। और आज पहली बार तुम्हारे भाई ने 320 किलोमीटर का बाइक राइड करी है, इसके उससे इतना ज़्यादा सनबर्न हो गया है। तो गाइस सब क्या हाल है सबके, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। आई होप एवरीवन इज डूइंग फाइन। दोस्तों आज एक पहली बार मेरे उसमें एक लाइक मोटो ब्लॉग होगा। मोटो ब्लॉग तो फुल गियर के साथ होता है बट उतने फुल गियर नहीं है। ये कि हाँ, यहाँ से अपना हल्द्वानी तक सबसे पहली बार मैं ऐसा जा रहा हूँ या कहीं पर भी इतनी लॉन्ग राइड पे जा रहा हूँ पहली बार। मैं मनीष सर है, उठ चुके हैं। मनीष सर अपना उधर फ्रेश हो रहे हैं उधर, और मैं भी फ्रेश वगैरह होता हूँ। उसके बाद अभी लेमन वाटर वगैरह पीता हूँ, देन फ्रेश वगैरह होता हूँ। अपना सामान सब रेडी है। ये देखिए, ये मेरे हेड पे रहेगा, सर पे, ताकि बाल वाल बचे रहें, क्योंकि आज रुमाल नहीं बांधूंगा, ये पहनूंगा। देन अपना हेलमेट और अपना एक याला फोन में क्या करूँगा, अपना मैप वगैरह लगा लूंगा और अपना बैग पैक है। तो ऑल पैक, ऑल सब सेट है। थोड़ा दादा को उठाते हैं, उनसे बोलते हैं कि भैया निकलते हैं। और टाइम हो चुका है आपका 4:06 हो चुके हैं। कोशिश करते हैं 4:30 में यहाँ से निकलते हैं, ताकि टाइम से उजाले सॉरी अंधेरे में जितना ज़्यादा हो सके उतना डिस्टेंस कवर कर लें। ये कोशिश करेंगे। फिर धूप होगी तो धूप में थोड़ा गर्मी बहुत लगेगी ना, तो ये है प्लान पूरा। बाकी आप लोग अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को करें लाइक। मैं करता हूँ आगे की तैयारी। तो दोस्तों लगभग रेडी हो चुके हैं, अपना बैग रख लिया है और ये बाकी का आइटम बाकी अपना रेडी हो चुके हैं। सर पे अपना ये बांध लिया जिससे बाल वाला रूटे, और रेस्ट भी रहता है इससे, मतलब सारे जो बाल एक साइड भी रहते हैं तो फिर टूटने का भी डर नहीं रहता। मेन यही है। बाकी अपना जीन्स वगैरह पहन लिया है। अब दादा ने एक चीज़ बोली थी कि जब तुम गर्मियों के टाइम पे ऐसे ट्रैवल करते हो या लॉन्ग ड्राइव कभी भी करते हो, राइडिंग करते हो, तो तुमको हैवी कपड़े पहन के चलने पड़ते हैं, तभी राइडर्स के वही होता है। ये चीज़ मेरे को नहीं पता थी, और तुम वरना कपड़े रख के लाता, मोटे कपड़े। बट कोई नहीं, अभी अपना शर्ट वगैरह है, अंदर से अंदर शर्ट है, और बाकी नीचे मैंने पैजामा पहन लिया है, ताकि बॉडी में गर्मी के टाइम पे पसीना रहेगा तो बॉडी में अंदर तक हवा जाएगी तो ठंडक भी रहेगी। बाकी ऑल सेट, सब रेडी हो चुके हैं। मनीष सर ने भी अपना पैक कर लिया, उधर बैठे हैं। अब दादा आ रहे हैं, फिर करते हैं स्टार्ट अपना जर्नी। तो अभी बैग पैकिंग चल रही है इधर। दादा ने बोला कि यार बैग पैक करना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि टकाने में क्या होता है ना, लॉन्ग रूट में अगर आप टकाओगे तो शोल्डर वगैरह में पेन का होता है। तो अभी ये बात रहे, सर रेडी हैं, बाकी रेडी हम वर्क कर ही रहे हैं, और अंकल भी उठ चुके हैं यहाँ पर विदाई लेने के लिए। सो दोस्तों ऑल सेट, पूरा पैक हो गया। इधर एक पिट्ठू बैग ले जा रहे हैं, और तुम्हारे भाई ने हेलमेट वेलमेट सब पहन लिया। एक स्टॉप लेंगे भी छोटा सा कहीं पर चाय वाय का, देन सीधे स्ट्रेच होके कहीं नरौरा या चंदौसी पर रुकेंगे। हम जा रहे हैं अलीगढ़, नरौरा, चंदौसी होते हुए, फिर आपका मुरादाबाद होते हुए सीधे रुद्रपुर को। देखते हैं कैसा रूट रहता है। अरे मनीष सर कुछ है क्या? ओहो, अरे ये तो आज अपने असली लुक में आ गए। ये तो देखो, सलाम साहब। सो दोस्तों अभी है अपना अलीगढ़ वाले हाईवे पे, और अभी करीब हमको अब 13 किलोमीटर तक मतलब सीधे जाना है, सीधे इसी हाईवे में रहना है 13 किलोमीटर तक, कहीं तक कटना नहीं है। मैं थोड़ा सा अभी मैंने रिकॉर्ड नहीं किया, क्योंकि अभी मैंने कहा कि पहले जाते हैं पूरा तब रिकॉर्ड करते हैं। थोड़ा पानी वानी के ब्रेक के लिए रुके थे, चाय पानी के लिए, चाय के लिए नहीं, पानी के लिए, पानी की बोतल वगैरह ले लेते हैं। देन अपनी अल्फा में, इसको हम अल्फा बोल सकते हैं, अपनी बाइक्स को अल्फा में चलते हैं कहाँ की ओर को, हल्द्वानी की ओर को। दोस्तों अभी देखो बादल भी लगे हैं, तो एक चीज़ ये लग रहा है कि कहीं बादल के चक्कर में कहीं हमको बारिश वगैरह ना लगे, बट होप करते हैं कि बारिश ना ही लगे। अपना क्या होगा, धीरे धीरे चलते रहेंगे। अपना पहला स्टॉप नरोरा लेंगे, अलीगढ़ तो नहीं रुकेंगे। एक पेट्रोल ब्रेक के लिए रुकना है, पेट्रोल ब्रेक एक जगह से पेट्रोल भराएंगे, देन लेट्स सी क्या होता है अपना। मैं तो कोशिश करूँगा कि नरोरा पर रुकने का। अब मान लो सर को कहीं पर चाय पीना होगा, मनीष सर भी है ना साथ में, तो लेट्स सी क्या होता है। बाकी अभी तक तो मज़ा ही आ रहा है। थोड़ा सा अभी क्या हो रहा है, ये ध्यान है कि लंबे रूट में क्या है कि हमको रोड में चलाने की आदत है, मैप ऐप ज़्यादा देखने की आदत नहीं है, तो जब ध्यान इधर उधर जा रहा है ना, थोड़ा सा वो अटपटा लग रहा है, बट वो एडजस्ट हो जाएगा रास्ते का पूरा। तो दोस्तों पहली बार करीब मतलब मैं हाईवे पे, माइंड सेट इस हिसाब से सेट होता है ना कि तुमको लॉन्ग रूट पे जाना है, तो उस हिसाब से जा रहा हूँ, और कैसी स्पीड में रहना है वो रहना है, तो वो माइंड अपने हिसाब से खुद सेट कर लेता है कि कैसे जाना है। अभी तो फिलहाल मेरे को 12 किलोमीटर का स्ट्रेच है पूरा, और हाईवे में तो क्या होता है कि एक तरफ का लेन पकड़ो चलते रहो। थोड़ा सा अभी अटपटा लग रहा है ये कि यहाँ वो साइड में फोन को भी देखना और राइट साइड में मिरर को भी देखना, बट एक ही माइंड मैनेज कर लेगा सब धीरे धीरे करके। चलो अब आप लोग थोड़ा एंजॉय करो, और हम मिलते हैं अब अलीगढ़ पर। तो दोस्तों एक लिटिल पेट्रोल ब्रेक, लिटिल क्या मतलब लिटिल ब्रेक है वैसे, पेट्रोल ब्रेक ले रखा है, और क्योंकि इसके बाद तो कहाँ पर आएंगे, एक ही बार भरा लेते हैं यहाँ से हल्द्वानी तक के लिए पूरा हो जाएगा, और 1000 का डालते हैं अपना मस्त, क्योंकि पीती भी है टैंकी तो देना भी पड़ता है इतना। 1000 का भी है, मस्त है गाइस। पीछे हल्का इधर पूरा ढके पड़े हैं। दोस्त सेकंड स्टॉप भी लेना पड़ा अलीगढ़ पे, पता नहीं जवान की तोतली हो रही है, क्योंकि क्या हो रहा था ना, ये शीशा बहुत ज़्यादा ढीला हो गया था, मतलब पूरा लटक गया था। मैंने काफ़ी बार डिस्टर्ब कर रहा था ना, ध्यान जाता उधर, तो मैंने कहा इसको पहले टाइट करता हूँ। इसको टाइट करा, थोड़ा पानी पिया, अब च्युइंगम लेके आता हूँ, थोड़ा मुंह में क्या रहेगा फ्रेशनेस रहेगी, और चबाते रहता हूँ च्युइंगम। पानी वानी का ब्रेक लिया, फिर करते हैं स्ट्रेच एक लंबा।
50-60 किलोमीटर का। दोस्तों सूर्यदेव भी आ चुके हैं, बादलों के बीच छुपे हैं और अभी हमारा जो स्ट्रेच है पूरा ये दिख सकता है, पूरा है। वैसे तो चंदौसी की लोकेशन लगा रही थी तभी इतना दिखा रहा है 133 किलोमीटर, बट अभी अपना अलीगढ़ 13 किलोमीटर रह चुका है पूरा। तो जिसका डर था वही हो गया, ठहर गया था। मतलब मैं बोल रहा था ना बादल भी लगे तो बारिश भी हो सकती है। तो लेट ये देखो अलीगढ़ में अभी जस्ट अलीगढ़ पहुँचे ही है और अच्छी खासी बारिश होने लग गई है। अब मेरा क्या है कि मेरा लैपटॉप भी है इसमें इधर, तो अच्छा हो ये इस साइड को है और अपना फ़ोन वगैरह भी सब इस साइड को। अभी रुके हैं, देखते हैं, लेट्स सी कितनी देर में रुकती है। बारिश अच्छी खासी है देखो। सो दोस्तों अगेन एक थोड़ा सा ब्रेक, और ये थोड़ा सा एक नंबर के लिए रखना पड़ा क्योंकि भाई रास्ते पर रुकना पड़ता है, उसके लिए भी अपना टैंक भी खाली करते रहना पड़ता है। बाकी यहाँ पर ना एक ये फैक्ट्री है और परसों जब हम आ रहे थे तो इसके बारे में बड़ी डिस्कस चल रही थी कि ये क्या है करके। तो फिर सर ने बोला था, मनीष सर ने, कि भाई ये तो वो है कुछ फैक्ट्री टाइप का है, पावर प्लांट टाइप का है। सर लोग का हो रहा था नहीं पावर प्लांट नहीं आकाशवाणी है, तो उन्होंने कहा आकाशवाणी कैसे हो जाएगी। तो दादा देख लो क्या है, समझ लो यहाँ पर से क्या है ना। सो दोस्तों अभी हम अनूप साइड से बाहर निकल गए और ये राइट साइड में जो आपको दिख रहा है राइट और लेफ्ट पूरा, उधर को अभी जूम तो नहीं कर पाऊँगा बट ये पूरी गंगा है। और परसों हमारा प्लान था यहाँ नहाने का। अब सर से पूछते हैं कि अगर नहाने का होगा तो चलेंगे, वरना कोई बात नहीं। बट यू कैन सी गाइज दिस इज़ आवर बिलवेड गंगा, है ना। पूरा स्ट्रेच है देखो, लेफ्ट और राइट पूरा है देखो, है ना। तो अभी कहीं पर एक ब्रेक लेते हैं, थोड़ा दोबारा पानी नहीं पीते हैं, आराम से जाते हैं। देखो पहली बार का जा रहा हूँ मैं ऐसे लंबे रूट में, तो रुक जाऊँगा तो आगे जाकर लिमिट पड़ेगी कि पता खुद की एक कैपेसिटी पता चलेगी ना, कितना तुम जा सकते हो, कितना लंबे जा सकते हो। तो दोस्तों अभी मैंने जस्ट ध्यान दिया, वैसे ही हम ब्रेक पर रुके थे तो मैंने देखा कि हम जा रहे हैं संबल वाले रास्ते। अब वो दादा ने जो रास्ता लगाया था वो था नरौरा चंदौसी होते हुए। अभी मैंने मैप खोलते देखा, मैंने कहा ये तो संबल वाला रास्ता है। उस दिन भी हम संबल वाले रास्ते से आए थे, वो इस बार नरौरा वाला रास्ता ये चूज़ इसलिए करा था क्योंकि अभी संबल में गड्ढे बहुत मिलेंगे, तो इसलिए हमने वाला रास्ता चूज़ करा था। ये है हमारे मनीष से, जिन्होंने बोला भैया वाले रास्ते चलो, हमने कहा चलो उसी रास्ते से चलते हैं। चलो अब ठीक है। अब हम सोच रहे हैं कि यार अभी पानी वानी पीते हैं, उसके बाद मुरादाबाद में पहले अपना स्टॉप लेंगे, वहीं खाने वाने का भी स्टॉप लेंगे। बंदा कैसा जा रहा है रास्ता? रास्ता सही जा रहा है अभी तक बढ़िया जा रहा है। ऐसा आपने डरा दिया है कि संभल के आगे 2 से गड्ढे ज़्यादा हैं। हाँ तो हमने सेफ्टी के लिए देखो क्वेश्चन लगाया है। सही है। अब गड्ढों में दिक्कत तो नहीं होगी? अब देखो वो तो गड्ढे जब पार हो जाएंगे तब समझ में आएगा, तब समझ में आएगा क्या हो रहा है। मैंने इनसे बोला ना टेल बोन होती है ना पीछे, मैंने कहा टेल बोन में दर्द हो रहा है। सर ये कहते हैं टेल बोन तो पैसों से नहीं दिया, ऐसा लग रहा है गायब हो गई है। तो चलो अब मुरादाबाद पर रुकते हैं। 62 किलोमीटर दिखा रहे हैं यहाँ से, 66 किलोमीटर मुरादाबाद। दोस्तों पहुँच चुके हैं संभल, और संभल में संभल से गड्ढे कर रखे हैं भाई। अब ये देखो कितने बड़े बड़े गड्ढे हैं, और पूरे रास्ते पता मतलब 10-15 किलोमीटर का जो भी है स्ट्रेच, इस पूरे में गड्ढे हैं। मतलब गाड़ी को उधर वाली गाड़ी को इधर आना पड़ता है और यहाँ वाली गाड़ी को उधर जाना पड़ता है ये गड्ढों से बचने के लिए। तो यार करते हैं प्रोसेस। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं अपने रामपुर वाले हाईवे में। मतलब हम ना अभी गलत चले गए थे, हम उधर मुरादाबाद सिटी के अंदर चले गए थे। मैंने डाली थी मुरादाबाद की लोकेशन, मैंने कहा इधर उधर ना काट कर दी। फिर मैंने आधे रास्ते से मतलब थोड़ा बहुत बचा था, फिर मैंने डाली हल्द्वानी की लोकेशन। तो फिर मुरादाबाद सिटी से थोड़ा सा एक पैसा 1 किलोमीटर का बाहर हाईवे में है और रामपुर वाला हाईवे। अब इसमें जाते हैं, वैसे भूख तो नहीं लग रही है, पानी वानी पी के मस्त हो रखा है। और देखते हैं भूख लगेगी तो कहीं पर चाय पानी के लिए रुकते हैं। लेट्स सी, बाकी मज़ा आ रहा है गाइस, मज़ा आ रहा है। छोटा हाईवे आ रहा है ना, मज़ा आ गया। तो दोस्तों अभी मैंने सोचा एक स्टॉप ले ही लेता हूँ। यहाँ पर अभी हाईवे पे थे, भैया की दुकान यहाँ पर रुकी, मैंने कहा चाय पी लेते हैं क्योंकि गले में भी हल्का सा ना खराश जैसी होती है। मैं आप लोग से सुबह उठी कर रहा था ना कि तबीयत खराब है, तो चाय से क्या होता है थोड़ा गर्माहट आ जाती है। मौसम भी हल्का गर्म है, तो बादल भी हैं और अच्छा खासा टेम्परेचर होगा। कितना होगा सर टेम्परेचर? 40 के आसपास। ओह माय गॉड, 40 के आसपास है। बाइक में ऐसा हो रहा था ना, आँखों में बहुत सूख गई थी, आँखें ड्राइनेस आ गई थी। तो मैंने कहा कहीं पर स्टॉप तो लेना पड़ेगा ताकि मुंह पे अपना क्या है थोड़ा पानी वानी छिड़क दूंगा तो सही हो जाएगा। ताकि अपना थोड़ी देर फ़ोन चार्ज करता हूँ और थोड़ा रिलैक्स करते हैं, देन निकलते हैं। अब कोई स्टॉप नहीं लेंगे। आई थिंक वी विल रीच हल्द्वानी 12:30 के आसपास, उससे पहले तक हम पहुँच जाएंगे आराम से, क्योंकि यहाँ से 48 किलोमीटर दिखा रहा है। तो अभी क्रॉस कर चुके हैं अपना के फाटक को, रख गया था, लेकिन हमको ज़्यादा देर रुकना ना पड़ा। 30 सेकंड में ही मतलब चली गई थी ट्रेन। और अभी हम एंटर कर चुके हैं हल्द्वानी की ओर, तो पहुँच जाएंगे यहाँ से 15-20 मिनट। दोस्तों पहुँच चुके हैं अपनी सिटी हल्द्वानी, और टेम्परेचर यहाँ का लग ही नहीं रहा, पता है वहाँ की तुलना में, ये मथुरा की तुलना में टेम्परेचर कुछ भी नहीं लग रहा, पता है
ऐसा लग रहा है कि हाँ नॉर्मली है, ऐसा लग रहा है मतलब नॉर्मल गर्म है, बट वहाँ के अकॉर्डिंग तो कुछ भी नहीं है। होम स्वीट होम गाइस फाइनली पहुँच चुके हैं और आज पहली बार तुम्हारे भाई ने 320 किलोमीटर का जो स्ट्रेच कहेंगे हम, इतना बड़ा किलोमीटर का बाइक राइड करी है। थोड़ा सा पता है नेक में इशू हो रहा है कि हेलमेट का भी भार होता है ना अब लंबे सफ़र में, और थोड़ा सा मेरे ना पाम में जो राइट जो थ्रोटल वाला हाथ होता है राइट है, उसमें पाम में थोड़ा सा पेन हो रहा था जब लंबे टाइम पे रेस दे रहा था। अब पता नहीं क्या हो रहा है, रेस टाइट थी तो उससे भी हो सकता है। बाकी हल्का सा मेरे को यहाँ पर जो घुटनों में है यहाँ पर, ये तो मेरे को पहले से होता है, हल्का प्रेशर जैसा होता है वो दोनों घुटनों में पेन जैसा। बाकी ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था, मतलब पता ही नहीं चला। वरना क्या होता है कि लंबे रास्ते में ऐसा होता नहीं कि अरे कब आएगा, ऐसा कुछ नहीं हुआ। मस्त गाने सुनते हुए, बातचीत करते हुए, जगह को ऑब्जर्व करते हुए, तो मस्त अपना एक मथुरा की ट्रिप यहीं पर हमारी एंड होती है वापसी की। और अभी हम पहुंच चुके हैं, अभी दरवाज़ा वगैरह खोलते हैं। उससे पहले हमने क्या करा, मैंने बोला कि यार सर आप जब तक बैग उतारो मैं जाता हूँ अन्नपूर्णा कि बनाएंगे क्या, अभी राइस ले आता हूँ अपने के लिए और सर के लिए। तो दोस्तों हेड्स ऑफ टू दिस बाइक, दादा की थंडरबर्ड को 2019 मॉडल है। और जो ये क्रूज़र बाइक होती है ना, इनका चलाने का मज़ा अलग होता है हाईवे में, तो उसमें पूरा कंफर्ट होता है। अब जैसे इसी का अपग्रेडेड वर्जन है मीटियोर, तो अगर आगे जाकर मैं मीटियोर लूँगा तो हाँ लॉन्ग रूट में भाई ले सकते हैं उस बाइक को, क्योंकि भाई कंफर्ट के संग आया हूँ मैं पूरा बाइक में। थोड़ा बहुत वो इशू तो हो ही जाते हैं, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो मैं नी के लिए बोल रहा था ना, उसके लिए नी को जो पैड आता है, और ये इसके लिए पाम के लिए वो पहन लूँगा क्या आपके ग्लव्स, ऑल सेट। सो दोस्तों फाइनल मज़ा अपने रूम पे आके आता है। एक जो सुकून होता है ना, मतलब तुम कहीं से भी आ जाओ, कहीं से भी सफ़र कर लो, एक जब तुम रूम पे आते हो वो जो पहली नींद लेते हो ना, वो सुकून होता है। वो आप लोग ने भी देखा होगा कि आप जब लोग घूम के आते हो अपने कहीं भी कितने यारों से गुना घूम के आ जाओ, और लेकिन जब अब तुम रूम पे पहुंचोगे अपने, तो तुमको एक अपने रूम पे घर पे तो एक सुकून सा महसूस होता है। तो बस अभी जस्ट रूम पे पहुंचे हैं और अभी लागे राइस वो खाते हैं, और अभी थोड़ा सा बल्कि सर्दी और पता है अंदर से गले में खराश जैसी भी हो रही है, उसके लिए गुनगुना पानी पीता हूँ पहले, और उससे पहले नहा के खाना खा के भाई सोते हैं, क्योंकि मेरे को ब्लॉग भी एडिट करना है। एक ब्लॉग तो मेरा सागर ने एडिट करा था, जो याला आपने देखा होगा ना, पहले वृंदावन वाला ब्लॉग था, वृंदावन परिक्रमा वाला, वो सागर ने एडिट करा था, लेकिन अभी उस पर टाइम नहीं था, तो बाकी ब्लॉग मेरे को ही एडिट करने पड़ेंगे। तो ओके ब्लॉग एडिट करेंगे, उसके बाद अभी आराम करते हैं। बाकी अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, अगर आपको ये जो बाइक राइड है अच्छी लगी, भाई के संग जो बातचीत थी और जो रास्ते का कॉन्वर्सेशन था अच्छा लगा होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के संग शेयर करें। बाकी देखो दोबारा भाई वहाँ से भी फिजिक ये लेके आ रखा है, मतलब हल्का हल्का पेट आया होगा जहाँ तक है, हल्का हल्का फेस में फैट दिख रहा है, कोई नहीं कम हो जाएगा। सो दोस्तों जस्ट रेस्ट करके उठाओ अभी तुम्हारा भाई, और अभी मैं सोच रहा हूँ कि टोक्यो क्लोथिंग जाऊँ। मेरे पे ना कुछ जीन्स वगैरह जो है सब पुरानी हो चुकी है, या तो जीन्स या ट्राउज़र में से एक चीज़ लेके आऊँगा। अब जीन्स क्या होती है ना, जीन्स के आसन एकदम से फटते नहीं है, लेकिन ट्राउज़र अगर मैं ला रहा हूँ, ट्राउज़र के आसन फट जा रहे हैं, तो वो लंबे टाइम नहीं चल पा रहे। बट देखते हैं कोई अच्छा कलेक्शन आया होगा तो उस पर, और अपर में कोई शर्ट या टी शर्ट टाइप में ले लेंगे कुछ, जो भी उसके पास मिलेगा। बाकी अभी सर्फ लाना है, कपड़े धोने हैं, और मैं सोच रहा था कि शाम को प्रियंका दी के वहाँ जाऊँगा एक चक्कर, उसको पेड़े और उसके लिए ना जो मैं बैंगल्स वगैरह लेके आया था वो देने हैं उसको। बट मैं सोच रहा हूँ कि परसों आई थिंक मैं निकलूँगा घर के लिए, तो उसी दिन उसको वहाँ देते हुए जाऊँगा पेड़े और वो। अभी मैं थोड़ा मन कर रहा है कि अपना ये कपड़े वपड़े धो के उसके बाद एक चक्कर हैड़ा खान पे जाऊँ। काफ़ी टाइम से बाइक नहीं थी मेरे पास, तो मन तो करता था कि यार हैड़ा खान जाऊँ, वहाँ से सिटी लाइट देखूँ। तो अभी जाते हैं, अब आप लोग को भी वहाँ से सिटी लाइट दिखाते हैं। पहले अपना काम वाम करता हूँ, देन निकलता हूँ वहाँ के लिए। पहले जाते हैं टोक्यो क्लोथिंग, आप लोग को भी दिखाता हूँ वहाँ क्या क्या आ रखा है। दोस्तों बुलेट में एक सीन क्या है ना, कि अगर आप लॉन्ग रूट में जाते हैं, क्योंकि हैवी बाइक है, चेन पे थोड़ा लोड ज़्यादा आता है, तो चेन ना लंबे रास्तों में क्या होती है, ढीली हो जाती है। तो इसके लिए दादा ने कि चेन स्प्रे लिया था। ये लुब्रिकेंट क्या करता है, जो चेन में ढीलापन आता है ना, उसको हल्का थोड़ा टाइट कर देता है। क्योंकि फिर उसके बाद क्या होता है ना, अगर आप ये इसको आप सही नहीं करोगे तो ये बहुत चेन की आवाज़ आती है, मतलब बहुत चट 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 करके तो साउंड आता है, तो उसके खत्म करने के लिए ये होता है। और अभी इसको लगाते हैं, पहले इसको डबल स्टैंड में खड़ी करते हैं, फिर पहले गियर में डाल के, ताकि आप चेन घूमे, ताकि उस चेन में आप हर जगह पे स्प्रे कर पाओ। ये देखो दोस्तों, अभी आपको बहुत कम आ रही होगी चेन की आवाज़, अभी हल्की फुल्की भी है, ये भी कम हो जाएगी। अपना चेन में डालते हैं इधर, अब बहुत कम आ रही है, मतलब अभी थोड़ी देर घूमेगी अपना सही आ जाएगी। देखो तुम्हारे भाई को बहुत पहले से बाइक वगैरह पसंद है, कार से ज़्यादा मेरे को बाइक वगैरह पसंद है। तो अब उतने पार्ट्स मेरे को नहीं पता बाइक के बारे में, कौन क्या है कैसा क्या है, पर धीरे धीरे सब चीज़ों के बारे में नॉलेज भी गेन करेंगे, कौन क्या है कैसा क्या है ना। क्योंकि देखो आगे जाके जब कभी लंबे रूट में हम मोटर ब्लॉगिंग करेंगे, तो उस टाइम तक तुमको अपनी बाइक की पूरी नॉलेज होनी चाहिए, है ना, कहाँ पर क्या है कैसे। अब देखो बिल्कुल आवाज़ खत्म होगी जो अभी आ रही। तो दोस्तों अभी पहुँचे, और पहुँच के मैंने सीधे दिखाया नहीं आप लोग को, मैंने ले लिया है, मैंने ट्राई करे 2-3 आइटम। तो उसमें एक ये पोलो टाइप की है, और इसमें एक ट्राउज़र है, ऐसे दिखा देता हूँ देखो। एक ये गोरखा ट्राउज़र टाइप का, इस टाइप में था हाँ, इसी टाइप में था। और एक पोलो है इस टाइप की ब्लैक, और एक ओवर साइज़ है उस टाइप की, मतलब 3 आइटम ले रखते हैं।
तो क्योंकि अपना काफ़ी टाइम से मैंने लिए भी नहीं थे ना, एक ओवर साइज चाहिए भी, कभी इधर उधर घूमने के लिए भी जाओ तो अपना फंकी लुक में सही रहती है। और अगर तुम ये पोलो पहन लो तो वो भी अच्छा लुक दे देती है। कल दिखाऊंगा मैं, अगर शायद कल मेरे को नैनीताल जाना पड़ सकता है, अगर मैं नैनीताल जाऊँगा तो वही लुक में जाऊँगा, आप लोग को भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों निकल गए अपना, थोड़ा जल्दी निकल गया मैं, मतलब अभी अंधेरा नहीं हुआ है, बट मैंने कहा कि वहाँ जाके थोड़ा ऊपर बैठ जाएंगे, हेड़ा खान साइड ना, वहाँ पर बैठने का भी अच्छा है, तो उधर जाके बैठ जाएंगे अपना मस्त थोड़ी देर तक। फिर जब अंधेरा होगा तो नीचे का क्या देखेंगे, सिटी व्यू, है ना। चलो निकलते हैं अपना धन्नो में, अल्फा में। तो दोस्तों अभी आप पहुँचे हैं हेड़ा खान को। अभी एक जगह पे रुका हुआ था, मैंने कहा कि जब तक यहाँ पर पॉइंट देख जाता हूँ कहाँ कहाँ से सिटी लाइट दिखेगी। ये देख सकते हो यहाँ पर से पूरा नीचे का सिटी व्यू दिख रहा है। उस बार मेरे को ये व्यू दिख नहीं पाया था क्योंकि यहाँ कोहरा वगैरह था, और अभी थोड़ा ऊपर को और जाता हूँ घूम के, क्योंकि ऊपर को ना ठंडा होता है यहाँ, वहाँ से घूम के आऊँगा, फिर अपना मस्त ये व्यू को आपको और दिखाऊंगा एक बार। तो सनबर्न देख रहा था ना, यहाँ पर तो नहीं दिख रहा है, ये साथ में मेरा सनबर्न देखो कितना ज़्यादा हो रखा है, ये भयंकर ही हो रखा है। अभी अभी मैंने ऑब्जर्व करा कि ये जो कलावा है ना, इसके उससे इतना ज़्यादा सनबर्न हो गया है। पर ठीक है, अभी घर जाना है, घर जाके वहाँ ठंडे में सब ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों मैं काफ़ी देर तक बैठा था लेकिन अंधेरा नहीं हुआ क्योंकि ऑलरेडी देखो टाइम कितना हो चुका है, टाइम हो गया है 6:45 और इन्जॉय हो गया था, काफ़ी देर से बैठा हुआ था, छाँछ वाँछ लेके आया था बट दिखा नहीं। ये लास्ट सिटी व्यू आप लोग देख सकते हैं। किसी दिन आऊँगा, अंधेरे में आऊँगा। अब जाता हूँ घर को, खाना आना भी पकाता हूँ, आराम भी करना है। तो दोस्तों आज का ब्लॉग यहीं एंड करते हैं। ये राइडिंग वाला ब्लॉग आप लोग को पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। फ्यूचर में ऐसी बहुत सारी राइड्स की जो मोटो ब्लॉग्स की वीडियो आएंगी, मैं कोशिश करूँगा, क्योंकि ये भी मेरा एक ड्रीम था कि ऐसा भी करना है, मतलब ट्रैवल थ्रू बाइक जहाँ जहाँ भी जा सकते हैं। और जब तक शरीर में जान है ना, जब तक शरीर में जाने की कोशिश करें कि अच्छी अच्छी ट्रिप्स करें। तो उसके लिए आप लोग का सपोर्ट बहुत ज़्यादा चाहिए। कि सपोर्ट कैसे करेंगे, आपको कुछ नहीं करना है, अपने दोस्तों के संग शेयर करना है वीडियोस को, ब्लॉग्स को जो आपको पसंद आते हैं, लाइक्स करना है, कमेंट्स करना है और अपनी बातें शेयर करनी है। बस आप ये ऐसा प्लेटफॉर्म समझिए ना, अपनी यहाँ कमेंट्स में अपनी बातें शेयर करिए, बस मेरे लिए यही बहुत ज़्यादा सपोर्ट होगा। बाकी मिलते हैं नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, पीस आउट।